नमस्कार दोस्तों, ग्याजट्स.शिक्षा वेबसाइट के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा मिनी ग्राइंडर। दोस्तों, यहां मैं आपको बताऊंगा कॉफी बीन्स और मसाला पीसने के लिए 5 सबसे बढ़िया छोटा ग्राइंडर जो सूखा और गीला दोनों तरह की पिसाई कर सकता है। टॉप 5 वेट एंड ड्राई ग्राइंडर फॉर ग्राइंडिंग स्पाइसेस एंड कॉफी बीन्स। दोस्तों, आगे आप देखेंगे ली स्टार, उषा, एसेंट, प्रेस्टीज और ग्लैन जैसे बढ़िया ब्रांड के टॉप रेटेड मिनी ग्राइंडर जो उपलब्ध है भारतीय बाजार में 2000 रुपया से कम कीमत में। दोस्तों, इन सभी बढ़िया मिनी ग्राइंडर के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए ग्याजट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इन सभी बढ़िया वेट एंड ड्राई मिनी ग्राइंडर का पूरा रिव्यू, फीचर्स, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इन 5 बढ़िया मिनी ग्राइंडर के बारे में जो अभी सबसे बढ़िया विकल्प है 2000 रुपया से कम कीमत में। तो पहला है ली स्टार वेट एंड ड्राई ग्राइंडर, और इसके मल्टीपर्पस ऑपरेशन के कारण मैं इसको कहूंगा ऑल इन वन मिनी ग्राइंडर। इसकी अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 1575 रुपीज। अब आइए देख लेते हैं इसके खास फीचर्स। इसमें दिया गया है 400 वाट मोटर। इसमें दिया गया ग्राइंडिंग जार स्टील का बना हुआ है और जिसमें है रस्ट प्रूफ स्टेनलेस स्टील शार्प ब्लेड्स। इसमें सिंगल स्पीड ऑपरेशन है और यह कर सकता है वेट एंड ड्राई ग्राइंडिंग। दोस्तों, 2000 रुपये से कम कीमत में यह एक अकेला मिनी ग्राइंडर है जो कर सकता है वेट एंड ड्राई ग्राइंडिंग। इसके जार की कैपेसिटी के अनुसार एक बार में यह मिनी ग्राइंडर 100 ग्राम स्पाइसेस या फिर कॉफी बीन्स को प्रोसेस कर सकता है। और कंपनी इस मिनी ग्राइंडर पे देती है 12 महीने की वारंटी। अब आइए देख लेते हैं दूसरा बढ़िया ऑप्शन। यह है उषा मिनी ग्राइंडर और यह उपयुक्त है ड्राई स्पाइसेस एंड कॉफी बीन्स को ग्राइंड करने के लिए। इसकी अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 1700 रुपीज। इसके खास फीचर्स हैं। इसमें दिया गया है 200 वाट मोटर। इसमें सिंगल स्पीड ऑपरेशन है। एक बार में यह मिनी ग्राइंडर 75 ग्राम्स खड़ा मसाला या फिर कॉफी बीन्स को प्रोसेस कर सकता है और यह मशीन सिर्फ ड्राई ग्राइंडिंग के लिए उपयुक्त है। सेफ्टी के लिए इसमें सेफ्टी लॉक के भी फीचर दिए गए हैं और कंपनी इस मिनी ग्राइंडर पे देती है 24 महीने की वारंटी। दोस्तों, अब आइए देख लेते हैं तीसरा बढ़िया ऑप्शन भारतीय बाजार में। यह है एसेंट ब्रांड का प्रोडक्ट, एसेंट मसाला ग्राइंडर, जिसकी अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 700 रुपीज। दोस्तों, यह चीपेस्ट मिनी ड्राई ग्राइंडर है भारतीय बाजार में। लोग इसको खूब पसंद कर रहे हैं। अब आइए देख लेते हैं इसके खास फीचर्स। इसकी मोटर की कैपेसिटी है 150 वाट। इसमें सिंगल स्पीड ऑपरेशन है। इसमें दिया गया ग्राइंडिंग जार नॉन डिटैचेबल है, मतलब आप उसको रिमूव नहीं कर सकते हैं, वो फिक्स है मोटर यूनिट के साथ। इसके लिड में दिया गया है सेफ्टी लॉक।
और जैसा कि मैंने आपको बताया, यह चीपेस्ट मिनी ड्राई ग्राइंडर है भारतीय बाजार में। इससे सस्ता और कोई मिनी ड्राई ग्राइंडर नहीं है भारतीय बाजार में। और कंपनी इस बढ़िया अफोर्डेबल मिनी ग्राइंडर पे देती है 12 महीने की वारंटी। दोस्तों अब आइए देखते हैं चौथा बढ़िया ऑप्शन 2000 रुपये से कम कीमत में मिनी ग्राइंडर के लिए। यह है प्रेस्टीज ब्रांड का प्रोडक्ट, प्रेस्टीज ड्राई ग्राइंडर, और इसकी कीमत है अभी 1400 रुपीज। अब आइए देख लेते हैं इसके खास फीचर्स। इसमें दिया गया है 150 वाट मोटर। इस मिनी ग्राइंडर का लीड यानी कि ढक्कन ट्रांसपेरेंट है, यानी कि आप अंदर देख सकते हैं। यह ऑल इन वन ड्राई ग्राइंडर है। इसमें कॉफी बीन्स, मसाला, भीगा हुआ दाल, भीगा हुआ चावल, आलमंड्स, नट्स सब कुछ प्रोसेस किया जा सकता है। इसमें सिंगल स्पीड ऑपरेशन दिया गया है। सेफ्टी के लिए इसमें दिया गया है ऑटोमेटिक शट ऑफ। और प्रेस्टीज ब्रांड इस मिनी ग्राइंडर पे देती है 12 महीने की वारंटी। दोस्तों अब आइए देख लेते हैं पांचवा बढ़िया ऑप्शन मिनी ग्राइंडर के लिए 2000 रुपये से कम कीमत में। यह है ग्लैन ब्रांड का प्रोडक्ट, एक टॉप रेटेड मिनी ग्राइंडर भारतीय बाजार में 2000 रुपये से कम कीमत में। ग्लैन मिनी ड्राई ग्राइंडर, इसकी अभी की कीमत है 1590 रुपीज। अब आइए देख लेते हैं इसके खास फीचर्स। इसकी मोटर कैपेसिटी है 350 वाट। इसका टॉप लीड यानी कि ऊपर का ढक्कन ट्रांसपेरेंट है, यानी कि जब मिनी ग्राइंडर चल रहा है तो आप अंदर देख सकते हैं कि क्या हो रहा है। इसमें पुश बटन कंट्रोल स्विच दिए गए हैं। साथ ही इसमें दिया गया है रस्ट रेसिस्टेंट यानी कि जंग प्रतिरोधी स्टेनलेस स्टील ब्लेड्स। यह मिनी ग्राइंडर काफी सक्षम है पीसने में हार्ड इंग्रेडिएंट्स को भी। और ग्लैन ब्रांड इस मिनी ग्राइंडर पे देती है 12 महीने की वारंटी। तो चलिए दोस्तों एक बार रिकैप कर लेते हैं कि अभी तक मैंने आपको क्या क्या बताया। प्रोडक्ट, मोटर कैपेसिटी, ग्राइंडिंग टाइप एंड प्राइस। पहला प्रोडक्ट मैंने आपको सजेस्ट किया था ली स्टार मिनी ग्राइंडर, जो कि है बेसिकली ऑल इन वन ग्राइंडर। इसकी मोटर कैपेसिटी है 400 वाट और यह कर सकता है वेट एंड ड्राई ग्राइंडिंग। इसमें आप सूखा और गीला मसाला दोनों पीस सकते हैं। साथ ही इसमें पीस सकते हैं भीगा हुआ चावल, दाल, नट्स, कॉफी बीन्स। और इसकी अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 1575 रुपीज। दूसरा ऑप्शन मैंने आपको बताया था उषा ड्राई ग्राइंडर, जिसमें दिया गया है 200 वाट मोटर और यह सिर्फ ड्राई ग्राइंडिंग कर सकता है और इसकी अभी की कीमत है बाजार में 1700 रुपये। तीसरे ऑप्शन के रूप में मैंने आपको सजेस्ट किया था एसेंट मसाला ग्राइंडर, जो कि है चीपेस्ट मिनी ग्राइंडर भारतीय बाजार में, जिसमें दिया गया है 150 वाट मोटर। यह सिर्फ ड्राई ग्राइंडिंग कर सकता है और इसकी कीमत है अभी 700 रुपये। चौथे विकल्प के रूप में मैंने आपको सजेस्ट किया था प्रेस्टीज ड्राई ग्राइंडर। इसमें दिया गया है 150 वाट मोटर और यह सिर्फ ड्राई ग्राइंडिंग कर सकता है। इसकी अभी की कीमत है 1400 रुपये। अंत में पांचवा विकल्प के रूप में मैंने आपको सजेस्ट किया था ग्लैन मिनी ग्राइंडर, जिसमें दिया गया है 350 वाट मोटर और यह सिर्फ ड्राई ग्राइंडिंग कर सकता है और इसकी अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 1590 रुपीज। दोस्तों इस प्रकार इस प्रेजेंटेशन में मैंने आपको बताए 5 सबसे बढ़िया वेट एंड ड्राई मिनी ग्राइंडर जो उपलब्ध है 2000 रुपये से कम कीमत में, और इस 5 से बढ़िया अभी और कुछ भी नहीं है भारतीय बाजार में। दोस्तों अगर यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।